A few moments later. तो गाइस मैंने सभी साउंड इफेक्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आपको जो भी पसंद आता है आप उसे डाउनलोड कर सकते हो और अपने वीडियो में फ्री यूज कर सकते हो। अगर आपको इसका पार्ट 2 चाहिए दोस्तों, आपको और भी साउंड इफेक्ट की ज़रूरत है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पार्ट 2 कमेंट करना। मैं आप लोगों के लिए इसका दूसरा वीडियो लेके आ जाऊँगा, जिसमें दोस्तों आपको बाकी और भी साउंड इफेक्ट है वो सब आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, ताकि मैं जब पार्ट 2 अपलोड करूँ तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को वीडियो देखने को मिल जाए। तो यार सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।